20 नवंबर 2025 को हाईली गुबी वोल्केनो 12,000 साल के बाद दोबारा से एक्टिव हो गया। जब इसमें इरप्शन हुआ तो 14 किलोमीटर तक राख उड़ी, जो पहुंची यमन, ओमान, इंडिया और नॉर्दर्न पाकिस्तान तक। हिलीगुबी पड़ता है इथोपिया के अफर रीजन में, जहां अफ्रीकन और अरेबियन प्लेट्स एक दूसरे से अलग होती हैं। यही इवेंट बताता है कि पुराने से पुराना वोल्केनो भी सेफ नहीं है। और एक्चुअली तो वोल्केनो रैंडमनेस के ऊपर काम करता है, यानी कि कभी भी फट जाएगा, किसी को कोई भरोसा नहीं। और एक्चुअल में ये बहुत बड़ा नेचुरल क्लैमिटीज है, क्योंकि हम इसे कंट्रोल भी नहीं कर सकते और इसकी प्रिडिक्शन भी बहुत मुश्किल है, और ये साथ ही में वाइप आउट कर सकता है बहुत बड़े एरिया को।